वेलकम बैक गाइस, माई सेल्फ पीयूष गोयल, कंपनी सेक्रेटरी फ्रॉम जयपुर। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं डेयरी उद्यमिता विकास स्कीम, जो कि ये नाबार्ड की स्कीम है। इस स्कीम के अंदर जो है आपको, अगर आप जो है पशु डेयरी उद्योग स्थापित करना चाहते हैं, या फिर पशु परचेज करना चाहते हैं, या फिर आप कोई अपनी डेयरी सेटअप करना चाहते हैं, या डेयरी से रिलेटेड बिजनेस में कोई मशीनरी वगैरह या इक्विपमेंट आ रहे हैं, उसमें अगर जो है आपका इन्वेस्ट करना चाहते हैं, या फिर आप जो है इसके अलावा कोई भी डेयरी प्रोसेसिंग यूनिट या फिर पशुपालन यूनिट सेटअप करना चाहते हैं, तो इन यूनिट को सेटअप करने के लिए आपको जो है गवर्नमेंट बहुत ही अच्छी सब्सिडी ऑफर कर रही है। तो आप इन सब्सिडियों का जो है फ़ायदा ले सकते हैं, और जो है आप यहाँ पर अपना डेयरी उद्योग स्टार्ट कर सकते हैं। आपको कोई भी फिस्टल क्वेरी रहती है तो आप इससे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू।